हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किलबी। सो आप सभी के लिए स्किलबी एक और न्यू जॉब पोस्टिंग की अपडेट लेकर के आया है। HVAC टेक्नीशियन पद के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं। टेक्नोकूल टेक्निकल सर्विसेज LLC कंपनी की तरफ से वैकेंसीज है। 1000 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी एंड टोटल एक पद पर ये ओपनिंग्स रखी गई है। सो फ्रेशर्स कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। शारजा आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। UAE में आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। ओनली मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड इंडियन नेशनलिटी वाले कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो HVAC टेक्नीशियन पद के लिए 4 पदों पर ओपनिंग्स रखी गई है। 1000 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी। अकोमोडेशन एंड वीज़ा आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट HR बटन पर क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के HR से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई ज़रूर करें। अच्छी खासी सैलरी एंड ऑल अदर बेनिफिट्स आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे।